एक गांव के पास एक पेड़ पर चिड़िया अपने 3 बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन जंगल में आग लग गई। आग धीरे धीरे पेड़ की ओर बढ़ रही थी। चिड़िया ने अपने बच्चों से कहा, डरो मत, हम साथ हैं और सुरक्षित रहेंगे। भगवान हमारी मदद करेंगे। चिड़िया ने आग को बुझाने के लिए पास की नदी से अपनी चोंच में पानी लाना शुरू किया। उसके बच्चे डरकर बोले, माँ, इतना छोटा पानी की बूंद आग नहीं बुझा पाएगी। चिड़िया ने मुस्कुराकर कहा, चाहे छोटी हो या बड़ी, हर कोशिश मायने रखती है। चिड़िया की मेहनत देखकर आसमान में उड़ते पक्षियों का झुंड उसकी मदद करने आया। थोड़ी ही देर में आग बुझ गई। चिड़िया और उसके बच्चों की जान बच गई। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, मेहनत से हर मुश्किल हल हो सकती है।